फ्रेंड्स, मैं हूं नीरू एंड वेलकम टू माय किचन स्पाइसी मखना। आज हमारी किचन में बेसन का शीरा बनने जा रहा है। ये मेरी दादी माँ की बहुत पुराना एक नुस्खा है। जब भी हम लोग दादी माँ के घर जाते होते थे, स्पेशली सर्दियों में, तो दादी माँ हमें रोज रात को ये बेसन का शीरा बना के देती थी। पहला एक तो ये आपका कोल्ड और कफ में बहुत काम आता है। अगर घर में किसी को भी कोल्ड और कफ हो गया हो, रात को सोने से पहले आपने ये शीरा बना के उसको देना है और उसके बाद उसको सिर्फ सो जाना है, ना कोई पानी पीना ना कुछ, सो जाना है। सुबह तक आप जब वो उठेगा तो आप देखेंगे उसके कोल्ड और कफ में बहुत ज़्यादा आराम है। तो आइए आप देखते हैं कि बेसन का शीरा मेरी दादी माँ कैसे बनाती थी और इसका यूज़ हम कोल्ड और कफ में कैसे कर सकते हैं। एक हम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई के अंदर हम 1 स्पून हम घी डालेंगे। थोड़ा घी को हम पिघलने देंगे। मीडियम में रखेंगे हम अपनी आंच। और इसके अंदर जैसे आपका घी पिघल जाएगा, इसके अंदर हम 1 स्पून 2 स्पून हम बेसन डालेंगे और अपनी गैस को फ्लेम को हम स्लो कर लेंगे और बेसन को हम भूनेंगे। बेसन को हमने तब तक भूनना है जब तक ये इसका रंग चेंज ना हो जाए, ये थोड़ा सा ब्राउन कलर का ना हो जाए। इसको भूनते जाएंगे। इसमें 1 स्पून घी हम लोगों ने डाला है। थोड़ा सा घी, आधा स्पून और घी इसमें अंदर डालेंगे ताकि ये जो घी है, घी के अंदर ये जो बेसन है वो अच्छी तरह पिघल जाए। देखिए, तो इसका मतलब 1.5 स्पून के अंदर जितना बेसन लेंगे आप उतना ही घी लेंगे। ये आप इसका रेशियो बना के चलिएगा। देखिए, इसको करते जाइएगा। ये अपना रंग एकदम हल्का सा ब्राउन कर लेगा और आपको खुशबू आनी शुरू हो जाएगी जब ये पकना शुरू हो जाएगा। इसको 1 मिनट लगेगा, 1 से 2 मिनट लगेंगे इसको पकाने में। इसके ऊपर फोकस देखिए, ये जो कलर है अभी चेंज हो रहा है, अभी पूरा हुआ नहीं है। इसको थोड़ा सा और बनाएंगे। देखिए, इसका जो कलर है वो चेंज होना शुरू हो गया और भीनी भीनी सी खुशबू भी आ रही है। जैसे आपको लगे कि कलर चेंज हो गया है और भीनी भीनी खुशबू आ गई है, इसके अंदर हम क्या करेंगे, काली मिर्च डालेंगे। ये मैंने 3 से 4 काली मिर्च दी हैं जिनको मैंने दरदरा कूट लिया है, वो इसके अंदर डालेंगे। मैंने 2 इलायची के दाने निकाले हैं और उनको दरदरा कूट लिया है। अगर आप चाहें तो इसके अंदर इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। इलायची पाउडर इसलिए डाल रहे हैं ताकि जो स्वाद है वो थोड़ा इन्हेंस हो जाए। ये हो गया। मैंने 3 बादाम लिए थे जिनको मैंने छोटा छोटा काट लिया है। ये भी इसके अंदर मिक्स कर देंगे। और अब सूंड लेंगे, जो ड्राई जिंजर पाउडर होता है ना, अब सिर्फ पिंच ऑफ सूंड लेना है इसके अंदर और वो डाल देना है। इनको थोड़ा सा हम मिक्स करेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आना शुरू हो गया है। अब ये टाइम है, इसके अंदर हम दूध डालेंगे। मैंने 1 कप दूध लिया है। धीरे धीरे इसके अंदर डालेंगे और इसको साथ साथ हिलाते जाएंगे ताकि इसके अंदर जो लम्स है वो नहीं पड़े। तो मैं पहले इसको थोड़ा थोड़ा करके हिलाती जाऊंगी। अब इसको थोड़ा और इसके अंदर दूध डालूंगी। ये 1 कप दूध ही है जो हमने लिया है। इसको हिलाते जाएंगे, जो लम्स है वो आपके खत्म हो जाएंगे। ये देखिएगा, जो आपके लम्स है वो खत्म होने शुरू हो गए हैं। ये थोड़ा और गाढ़ा हो गया। हमने इसको सेमी लिक्विड, इसको लिक्विड बनाना है, तो इसके अंदर थोड़ा सा दूध और डालेंगे। तो मैंने पूरा 1 कप दूध इसके अंदर डाल दिया है। देखिए, ये अभी थोड़ा सा गाढ़ा हो रहा है। इसके अंदर हम थोड़ा सा दूध और डालेंगे।
1 कप दूध हमने पहले डाला था और अब आधा कप मैंने दूध और लिया है, वो भी इसके अंदर हम पूरा डाल देंगे। तो इसके अंदर 1-1.5 कप ऑफ दूध लगा। अब इसको अच्छी तरह से हम लोग मिक्स करेंगे। देखिए, गैस की आंच को आपने रखना है स्लो टू मीडियम रखिएगा। ये देखिए, आपकी ये क्वांटिटी होनी चाहिए, पीने लायक क्वांटिटी होनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि बच्चा बहुत छोटा है, वो बादाम मतलब कि नहीं खा सकता या उसको अच्छा नहीं लगता, तो आप बादाम का पाउडर बना के भी इसके अंदर डाल सकते हैं। ये आपको रोज़ रात को, जो भी बीमार है घर पे, जिसको भी कफ और कोल्ड है, उसको रोज़ रात को ये पिलाना है। और ये प्रोसेस आपको 3 से 4 दिन करना है। आप देखेंगे 3 से 4 दिन में ही उसकी कोल्ड और कफ में फ़र्क आना शुरू हो जाएगा। ये हमारी नानी माँ, चाहे कोल्ड कफ हो या ना हो, दादी माँ हमेशा हमें देती होती थी। ये दादी माँ का बहुत पुराना नुस्खा है। पहले ज़माने में तो दवाई कम और घर के नुस्खे ज़्यादा चलते होते थे। तो देखिएगा, ये हमारा बन गया है। ये देखिएगा, इसका ये कंसिस्टेंसी इसकी रहनी चाहिए। अब इसके अंदर हम शक्कर डालेंगे, गुड़ वाली शक्कर। आप इसके अंदर चीनी मत डालिएगा। अगर शक्कर है तो शक्कर मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ इसको डालना। तो इसके अंदर आपके स्वाद के अनुसार आप शक्कर डालेंगे। मैंने इसके अंदर 1 स्पून शक्कर डाली है। आप अपना मीठे के हिसाब से आप देख सकते हैं। गैस को हल्का सा तेज कर देंगे। अब ये हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। रात को इसको लेने के बाद एक चीज़ का खास ध्यान रखिएगा कि आप इसके बाद आप लेकिन वो जिसको भी आप दे रहे हैं वो ना पानी पिएगा, सीधा जाके बेड पे जाके सो जाएगा। इस चीज़ का खास ध्यान रखना कि इसके बाद पानी नहीं पीना है बस। तो ये देखिए, हमारा ये शीरा हो गया है रेडी। देखिए, ये कंसिस्टेंसी रहेगी। गैस को थोड़ा सा हम कर देंगे फुल, ताकि इसको एक बॉईल आने देते हैं और उसके बाद हम इसको सर्विंग डिश में डालेंगे। ये देखिए, बॉईल आना शुरू हो गया है। गैस को करेंगे बंद और इसको कप में, अगर किसी को कप में पीना अच्छा लगता है उसको कप में डाल के दे दीजिएगा, नहीं तो कटोरी में डाल के दे दीजिएगा। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है फॉर कोल्ड एंड कफ। हमारी दादी तो हमें ऐसे ही पिला दिया करती थी रात को। ये देखिएगा, ये हो गए है हमारा बेसन का शीरा रेडी। आप इसको एक बारी बनाकर ज़रूर देखिएगा और ट्राई ज़रूर करिएगा और मेरे को ज़रूर बताइएगा कि आपकी कोल्ड और कफ में आपको इससे बेनिफिट मिला है कि नहीं मिला। आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।